एमपी में अगले 2 दिन ओले बारिश का सिस्टम थोड़ा कमजोर हो जाएगा। सिस्टम की एक्टिविटी की वजह से रविवार को भी बारिश का अनुमान है। मौसम विभाग ने जबलपुर, नर्मदापुरम समेत 22 जिलों में हल्की बारिश होने का अलर्ट जारी किया है। आने वाले दिनों में 2 वेस्टर्न डिस्टर्बेंस की एक्टिविटी और हो सकती है। इससे बारिश, ओले गिरने का अनुमान है। इस तरह अप्रैल में ज्यादा गर्मी नहीं रहेगी। प्रदेश में बीते 7 दिन से तेज बारिश, आंधी के साथ ओले भी गिर रहे हैं। शनिवार को नर्मदापुरम, इटारसी, ग्वालियर समेत कई जिलों में कहीं बारिश हुई तो कहीं ओले भी